ये सब नाटक है। ये देखो पकड़े, देखो हाथ कैसे, पाजी का हाथ तो पकड़े, ये हाथ पकड़े। पाजी अपने वीरे, ओए वीरे सारे पाजी, ओ पाजी मेरे वीरे यार, पार्टी सकते क्या हाथ? नीचे देख, नीचे ये ले नीचे देख शक्ल। हाँ होठ क्यों कांप रहे हैं? कुछ भी नहीं कांप रहा, होठ क्यों कांप रहे हैं? होठ कांप रही है, ये कांप रहा, लात कांप रही है, ये कांप पीछे रहा। देख फिर, ये देखो शक्ल देखो। हाँ, ये जाएगा भी इंटरनेट। और जितने सब्सक्राइबर नीचे में बड़े कमेंट करके बताना डरा नहीं डरा। कैसा लगा गंडोला की राइड बताइए। अभी तो सही बताऊं थोड़ा सा मतलब कि डर लग रहा है, क्योंकि वहां पे लिखे थे कि 19 टावर है, अभी 2 टावर कवर हुए हैं और 19 टावर में जाते जाते जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं नीचे बर्फ एयर थिन होती जा रही है, सांस लेने में प्रॉब्लम थोड़ी बहुत ही आती है, इतना ज्यादा वो नहीं प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन एयर थिन होती जाएगी। ये फिर से डर गया। ये बहुत एक्साइटेड था जाने के लिए गंडोला में, दिस इज फर्स्ट टाइम। बहुत अच्छा लग रहा है, इतना अमेजिंग, क्या ब्यूटी है, व्यू बहुत सुंदर। ये लाइफ टाइम एक्सपीरियंस है, बनता है एक बार विजिट करना जरूर। इनको तो भी सही Winters में। बकेट लिस्ट वाला हो गया ये कि टिक मार्क हो गया, क्योंकि बहुत टाइम से वेटेड बहुत था ये सुंदर। गंडोला राइड। प्यारा सी। ये देखिए झटके जैसे होते हैं एक स्टोर में, तो देवेंद्र के झटके और हाथ ऐसे ये दबा रखा है मेरे पट, हाँ, दबा रखा है। ये हाथ ये रखा हुआ है, ये रखा हुआ है, क्यों रखा दोनों हुआ हाथ है? किसी ने क्यों नहीं रखा? और तो आपने भाइयों के क्यों हाथ नहीं रख सकते क्या? नहीं जैसे झटका आएगा ना, ये यहाँ से स्क्वीज कर देगा। ये पूरा आएगा। स्कीइंग करके अभी हम पहुंच चुके हैं फर्स्ट स्टेशन फेज पे, जो है कंदोरी स्टेशन। 12,000 फीट हाइट पे हम आ चुके हैं। सेकंड स्टेशन अपर्वत पीक के लिए जा रहे हैं, जो कि सी लेवल से ऑल्टीट्यूड जो है उसका 14,000 फीट का है। तो मतलब अब इससे भी ज़्यादा मज़ा आने वाला है, और वहाँ पे टेम्परेचर और ज़्यादा माइनस में है। तो आप में से कोई भी अगर यहाँ आता है तो आप बहुत अच्छे से पैक होके आइए, जितना आपसे हो पाए। जैसे हम पूरे पैक हैं और कर सकते हैं हमने और अच्छे से कवर कर दिया। स्की वाले जंप कर सकते हैं ना इसमें से? नहीं, अच्छा, ये वैसे रोड कैरियर है। रोड कैरियर। एक ओपन वाली भी तो होती है ना जिसमें से ski- हाँ जी, कैसा लग रहा है? ये आप देखिए वीडियो के थ्रू, पूरा वहाँ पे सारे स्कीज कर रहे हैं। मोस्ट सारे के सारे स्कीज वाले ही जाते हैं। अगर चाहें अपना यहाँ से जंप मारो, स्कीज करो, बहुत मजा आ रहा है। सेकंड फेज में आ गए हम। ठंड का तूफान चल रहा है भाई। यहाँ पे बर्फ लग रही है मुंह पे आ आके, हालांकि बर्फ नहीं पड़ रही, बट मुंह पे आ आके लग रही है बर्फ हमारे। और यहाँ से पाकिस्तान का बंकर्स दिखते हैं। बर्फ जा रही है। आई एम नॉट श्योर हम आपको दिखा पाएंगे नहीं दिखा पाएंगे। वो देखिए आर्मी के बंकर्स देखिए सामने, बाप रे। व्यू देखिए, हवा देखिए, ये कैसे बर्फ उड़ रही है और आंखों में लग रही है, बिना चश्मे के आप देख नहीं सकते। यहाँ सीधे खड़े हो जाओ सारे। ये देखिए किंग दिल्ली हाइट्स कहाँ पहुँच चुके हैं आज। हवा कंटिन्यूस चल रही है। भाई किधर मत आओ। बहुत देखो पैर देखो पाजी के कितने धंस रहे हैं। पैर गीले होने की कगार में इस तरफ मत जाओ, हवा प्रेशर वो इस तरफ लेके जा रही है। विंड की आवाज़ से आपको हो सकता है ऑडियो सुनाई भी ना दे रहा हो। ओह भाई, 100 मीटर आने में यहाँ पे हालत खराब है, आपके पूरे पैर धंस रहे हैं अंदर।
आना है। देखो कोई ग्लव्स नहीं है, सब कुछ उतार रखा है, पूरे फ्रीज हो चुके हैं। छोरे एनसीआर है। छोरे एनसीआर वाले, बीच गली हाइट वाले। किस्मत और नसीब वालों को ये मौका मिलता है। अगर आपको ये मौका मिले तो बिल्कुल मत छोड़ना, बिल्कुल मत छोड़ना। आप जरूर आना और यहाँ पे फुल मस्ती, फुल एंजॉय करना, फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ। बट थोड़ा सा अपनी हेल्थ का जरूर ध्यान रखना, तभी आप फेज 2 तक आना। हम यही रिकमेंड करेंगे आप लोगों को। भाइयों अब जैसे हम ऊपर फेज 2 से फेज 1 की ओर आ रहे थे तो बीच में गंडोला रुक गई है, तो इसमें पैनिक नहीं होना है। फिर चल वो सारी एडजस्टमेंट कैफे या रेस्टोरेंट बनेगा गुलमर्ग में, आप जरूर आएँ। अगर बाद में आएंगे ये बन जाएगा। ये कितने दिन में बन जाएगा भैया? हो गया कल होगा। ये कल लो जी, ओपन हो जाएगा। अगर हम कल आए होते तो बिल्कुल यहाँ पे देखते हैं। आप देखिए यहाँ पे काम चल के बस सारा सजावट का काम हो रहा है। उसके बाद आप लोग आओ और पूरा बर्फ़ का इतना प्यारा मतलब सिटिंग अरेंजमेंट खाने वाने का बन रहा है। देखिए बहुत सुंदर। बस ये रेडी हो गया, इनॉग्रेशन ही है, मतलब तैयारी कर रहे हैं, कल से स्टार्ट है।